अंतिम जादूगर बरसात की हल्की बूंदें गिर रही थीं। गांव के किनारे एक पुराना टूटा फूटा सा घर था जिसमें रेहान अपनी माँ के साथ रहता था। वह बिल्कुल साधारण लड़का था। दिन में पढ़ाई, व खेतों में मदद और रात को थक कर सो जाना। लेकिन उसके सपने साधारण नहीं थे। हर रात वह एक सुनहरा पेड़ और आग के पंखों वाला पक्षी देखता जो उससे कहता, रेहान, समय आ गया है। रेहान इस अजीब सपने को बस एक ख्वाब मानकर भूल जाता। लेकिन एक दिन खेत में हल चलाते समय उसे मिट्टी के अंदर से एक नीला चमकता हुआ पत्थर मिला। पत्थर हाथ में आते ही उसकी उंगलियों में बिजली सी चमक दौड़ गई और पास की एक पुरानी झोपड़ी अपने आप जल उठी। शाम होते होते गांव में एक अजनबी आ पहुंचा। लंबा कद, काले लबादे में लिपटा, आंखें लाल जैसे अंगारे। वह सीधे रेहान के घर गया और बोला, ये पत्थर तुम्हें कहाँ मिला? रेहान ने कुछ कहने की कोशिश की, लेकिन पत्थर फिर से चमकने लगा। अजनबी के चेहरे पर एक अजीब मुस्कान आई। तो तुम हो अंतिम जादूगर। रेहान की माँ के चेहरे का रंग उठ गया। आंसू भरी आंखों से उसने सच बताया। बरसों पहले एक दुष्ट जादूगर जालखून ने सभी जादूगरों का संहार कर दिया था। सिर्फ रेहान को बचाया गया और उसकी सारी शक्तियां एक मंत्र से सील कर दी गईं। लेकिन अब जालखून लौट रहा था और उसे रोकने वाला सिर्फ रेहान था। अजनबी, जिसका नाम कमाल था, रेहान को प्रकाश की घाटी के एक प्राचीन किले में ले गया। वहां रेहान ने पहली बार जादू का अभ्यास किया। जैसे ही उसने मंत्र पढ़ा, धरती फट गई और आसमान तक एक सुनहरी किरण उठी। लेकिन उसी के साथ एक भयानक चीख गूंज उठी। जालखून को पता चल गया कि अंतिम जादूगर जाग चुका है। युद्ध का समय आ गया। रेहान, कमाल और कुछ वफादार साथी रेगिस्तान पार कर जालखून के किले की ओर बढ़े। रास्ते में उन्हें खूंखार जिन, आईने के भूत और छाया खाने वाले सांपों से जूझना पड़ा। अंतिम रात, रेहान ने फिर वह सुनहरा पेड़ देखा। पेड़ ने कहा, याद रखो, असली जादू दिल से आता है, सिर्फ ताकत से नहीं। युद्ध के दिन आकाश काला, धरती लाल हो गई। जालखून ने अपनी छाया को 1000 रूपों में बदलकर हमला किया। रेहान ने आखिरी मंत्र पढ़ा, नीला पत्थर टूट गया और सुनहरी रोशनी ने जालखून को हमेशा के लिए मिटा दिया। लेकिन उस रोशनी के साथ रेहान भी गायब हो गया। लोग कहते हैं वह आज भी सुनहरे पेड़ के पास सपनों की दुनिया में जीवित है, और जब भी दुनिया पर खतरा आएगा वह लौटेगा।